देख ले भाई कितना अच्छा से घाम निकल रहा है, चल नदी में नहावा दे। अरे हमारो मना कहा था भाई ना। अच्छा बैरियो तूर तूर खावा दे रे। बिल्कुल बाबा। अब सुन भाई, हाँ भाई। वही जाएगा वहाँ में तो खासे ना, ठीक है? हाँ ठीक है रे, ना खा सब बिल्कुल ठीक है। तोरे नसीला कहे चलो थोबे हां। यही ना तेरे पर गुस्सा लागे थे भाई यार वालों थे तो। जल्दी चल। चल। अरे बे चूतिया है यार, बहुत मजा आवत है पेड़वा पे। चालू है क्या? बड़ी मजा आवत है पेड़वा पे। उड़ वहाँ से उड़। जब देखो जब हम फंसते रहे। अरे यार वही का करे थोरे ना जाबो का। चल बाबू चल भैया, लेकिन खासे ना ते मालिक। ना खा सब हाथ तो हाथ मचा दे नदिया में यार। सही कहा थे रे। बूढ़ नहाए ये सर हम नहाए। अब कहाँ गए? कैसे? अरे यार ये से तो सही कच्चा है। पकड़ मामा पकड़। पन्निया कहने आओ तो चुप चुप आम चल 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 चल। बहुत बेकार हो गए। अरे बढ़िया करा गवा कि रास्ता में कपड़ा में निकाल लिया गवा। हां सही कहते हो, वैसे भी बढ़िया से काम किया कर मुंह सारे बांध के नहीं तो रहिया अपने कचुआ दिया था। हां ये तो बहुत उड़ा था धाए धाए। चल रख कपड़ा भाई। अरे हां ओका मुंह तो खोला भूल गवा के। चल वहां चल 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 खोल जा भैया, खोल जल्दी। कहां? अरे कहां गए? अरे ऐसे सारे नाते ही नाते कैसे दौड़ आए थे कहां भी? चल जल्दी चल। का। अरे ये कोई ना वही तो हिले आवत ए सर परेशान कई दी। बाबू है भैया। ए भैया तो अरे कहां रहा तो बिन नदिया में की पेले आवत हो। देखो सारे कहीं अभी तक खासत रहा, अब हमन का भुलाई गवाग। बस सारे तू ही के भुलाई अभी। चल तो जल्दी बाबू। ए जल्दी आ रे, हम परवा कैसे जाई? बहुत डर लागत है मां कसम है। बस आए हिले ना आई थन सारे हम तो जानी पढ़नी फसाए साथ सरवा के जाने कहां फंस गए ना। अरे सार परेशान कई दी तो पढ़निया खाबो तोरे कि ना खाबो ना मारी मछली। बस सारे पढ़ानी वढ़नी आए रे, नहाए सार मछली पकड़ाई। अरे ए सारे दौड़त आ रे, पढ़नी पकड़े ही मां का। अरे कटिया नहीं करे। अरे भाई का मार कटिया मारे पापे पकड़ रे, पढ़नी पकड़े ही रे। जल्दी आओ सारे, जल्दी आओ रे भाई का कटिया मारे भाई का। अरे मोरे मामा तना बड़ा के पढ़नी पकड़े रही चली गई। अरे सारे भाग सारे तोरे आइन में पकड़ी पकड़े रही सारे भाग गए कटिया वाले के किना सारे। ए चूतिया सारे भाग सारे के नवा फेंक सारे का। यार सारे के वजन हो गया। यदि मंगल भवन